वंस वी वांट टू डायग्नोज कि इसको कोई लिम्फोमा या कोई कैंसर तो नहीं है, वी नीड टू सी हिज लिम्फ ग्लैंड्स। किसी आदमी को समझाना हो कि कैंसर क्या है, एक सेल जब अपनी बॉडी में डिसिप्लिन भूल जाता है मल्टीप्लिकेशन का, उसको कैंसर कहते हैं। सी बेसिकली लिम्फोमा इज अ लिम्फ ग्लैंड्स इन्वॉल्वमेंट फॉर द कैंसर cells to multiply, and the whole drainage of our body takes place through lymphatic system, that is lymph glands, and our lymph glands are under the throat, in between the armpits, under the inguinal area. So कैंसर के सेल्स का डिसिप्लिन ठीक करने के लिए एक्सरसाइज, गुड फूड and all the time stress free life is good for human beings as well as pets, right Loki?